हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट के बारे में जानकारी देने जा रहा हूं, जो कि एलेक्स कंपनी का एक कफ सिरप है, जो कि बिल्कुल हर्बल प्रोडक्ट है। दोस्तों, इस वीडियो में जो कुछ जानकारी दिया गया है, अब तक इस तरह का जानकारी नहीं दिया गया है, इसलिए आप वीडियो को स्किप किए बिना देखें और इसमें क्या क्या फ़ायदे हैं, क्या क्या नुकसान है, इसका जानकारी लें। दोस्तों, ये 28 प्रकार का जड़ी बूटियों का मिश्रण से बनाया हुआ एक कफ सिरप है। देखिए, यहाँ पर बहुत प्रकार का इंग्रेडिएंट्स दिया हुआ है। जैसे कि आपको अगर नाम बोलो तो कंचकारी है, श्लेष्मा टका है, वासा है, मुलठी है, तुलसी है, गुजिहुआ है, बहेड़ा है, बनफसा है, अंजीर है, दरख्त है, गिलोय है, जुफा है, कुलंजन है, उनाब है, हरड़ है, खूब काला है, पीपल है, सौंठ है, काली मिर्च, दालचीनी, कांकोल, खटमी, तेजपत्ता, तेजपत्ता, पुदीना, कपूर और मधु, जो कि ये कफ में बहुत ही लाभकारी है। आपके सूखी खांसी हो या बलगामी खांसी हो या निमोनिया, ये सब में बहुत ही लाभकारी है। यह भारी नज़ले में भी राहत देता है। आपका फेफड़ा और गला में जो कफ जमा हुआ है या बलगम फंसा हुआ है, उसको पतला करके बाहर निकलता है। गले की खराश को भी मिटाता है। अगर आपको एलर्जी है तो एलर्जी में भी ये बहुत गुणकारी है। इस कफ सिरप को लेने से दोस्तों आपको बहुत ही फास्टली रिलीफ मिलता है। जैसे कि अभी कोरोना काल में जो गले में सूजन होता है, गले में दर्द होता है, उस सूजन से भी आपको राहत मिलेगा इस कफ सिरप का प्रयोग करने से। यह 28 प्रकार का जड़ी बूटियों का गुणों से भरपूर है। देखिए दोस्तों, ये प्रोडक्ट WHO, GMP, हलाल, HACCP, ISO 9001 2015 से सर्टिफाइड कंपनी है। दोस्तों, इस बार आपको इसका डोज के बारे में बता देता हूँ। अगर शिशु बच्चे लेंगे तो इसको 5 से 10 बूंद देना है दिन में 2 बार, और बच्चे को देना है 5 ml दिन में 2 बार, और एडल्ट और युवावस्था के लिए 10 ml करके दिन में 2 बार करके। तो दोस्तों, अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करें और लोगों की भलाई के लिए इसको शेयर भी करें, और इस चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि आपको नए नए वीडियो जो छोड़ता रहूँगा आपको पहले जानकारी मिले। तो धन्यवाद दोस्तों।